हाय फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर सुरेखा आपका स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं आज फिर एक प्रकार की खांसी को लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुई हूँ। मैं आपको इसके लिए होम्योपैथिक मेडिसिन बताने वाली हूँ। तो आइए जान लेते हैं खांसी के बारे में। ये खांसी शाम को उठने वाली खांसी है और इसमें बलगम आता है। बलगम कभी पीला कभी सफेद, और आपको पानी की प्यास बिल्कुल भी नहीं है, और आपको बंद कमरे में घुटन महसूस होती है। जैसे ही आप खांसते हैं आपका ये मन करता है कि मुझे खुले में जाना चाहिए, वहां मुझे सांस आएगा। तो इसके लिए मेडिसिन है फ्रेंड्स, पल्सेटिला 200। पल्सेटिला 200 की एक एक बूंद आप सुबह शाम लें और इसको कंटिन्यू रखें। 3 से 5 दिन आप इसको ले सकते हैं। आपको ज्यादा खांसी है तो आप इसको 5 दिन ले सकते हैं, और अगर कुछ लिमिट में खांसी है तो आप इसको 3 दिन तक ले सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। धन्यवाद।